मुझे मेरे रब की इजाजत नहीं है कि मैं उसे पुकारूं। मदद मांगूंगा अल्लाह से, दुआ करूंगा अल्लाह से, इस्तिगासा करूंगा अल्लाह से, तकलीफ के लिए दुहाई दूंगा अल्लाह की। अब अल्लाह जिससे चाहे करवा दे, किसी रूह को भेज दे, किसी फरिश्ते को भेज दे। मुझे क्या है, मुझे आम खाने हैं, पेड़ नहीं गिनने। फला रूह ने आगे काम कर दिया, करे भाई, मेरा काम बनना चाहिए। और फरिश्ता आ गया, उसने काम बना दिया, करे, मुझे क्या गरज है इससे, मेरा काम बनना चाहिए। मेरा मसला यह है कि मुझे पुकारना है सिर्फ अल्लाह। अल्लाह को इसकी भी कुदरत है, किसी को न भेजे, न किसी रूह को भेजे, न मलाइका को भेजे, बगैर किसी के जो चाहे कर दे। अल्लाह का मर्जी है, वो चाहे किसी रूह को भेज दे, किसी फरिश्ते को भेज दे, मुझे इससे गरज ही कोई नहीं। मुझे तो अपनी तकलीफ का दूर होना मतलूब है, उसके लिए मैं पुकारूंगा।